देखिए कुछ सालों के पहले तक आप देखिए हमारे यहाँ का कितना विज्ञान, हमारे यहाँ कितना उन्नत था। हमारे ऋषि मुनियों ने क्या क्या खोजें नहीं की। आज की जितनी भी खोजें हुई हैं तो सब उन्हीं की कॉपी की गई हैं, लेकिन यह है कि उन्होंने आज पेटेंट ले लिया है, नाम उनका चल रहा है। तो हम अपनी शक्तियों को स्वयं नहीं पहचान पाए। हम सोने की चिड़िया तभी थे, हमारा भारत सोने की चिड़िया तभी था जब हम अपनी संस्कृति से, अपने जड़ से जुड़े हुए थे। आज हमने अपने जड़ को से हटने का प्रयास किया तो उसका नतीजा सामने है।